बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम और सईद रहमान और आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। दोस्तों, मैं आज आया हूँ कारगा वैली में। यहाँ पे आज एक हम व्लॉग बनाएंगे जिसके अंदर आपको कारगा की जो खूबसूरती है इसके बारे में हम आपको बताएंगे और दिखाएंगे। इसके साथ साथ हम आज कोशिश करेंगे फिशिंग करने के लिए हम सामान अपने साथ लेके आए और कोशिश करेंगे कि हम कुछ मछलियों और फिर आप दोस्तों को दिखाएंगे। इसके साथ साथ मेरे साथ मौजूद है मुतीब अहमद और तंजीर अहमद। इनके साथ भी आपकी मुलाकात करवाते हैं आगे चल के। चले आगे चलते हैं। इसका नाम कारगा नाला है। यहाँ पे ये आपको जो पानी नजर आ रहा है ये बिल्कुल साफ है, अंदर ग्लेशियर पिघल के यहाँ पे पानी आता है। इसके अलावा इस नाले की एक खास खुसूसियत ये है, यहाँ पे ट्राउट फिश आपको मिल सकती है। यहाँ पे सैकड़ों की तादाद में लोग जिनको आते हैं यहाँ से फिश पकड़ते हैं। और इसके अलावा आगे की अगर हम बात करें तो बहुत खूबसूरत जगह आगे मौजूद है। हम कोशिश करते हैं जहाँ तक हम जा सके आपको अपने व्लॉग के अंदर तमाम जो चीज़ें जगह हैं वो आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। तो चले हमारे फाइनली गाइस हम वापसी की तरफ जा रहे हैं, घर की तरफ। तो आज का व्लॉग यही था। अगर आपको हमारा व्लॉग अच्छा लगता है तो आप लोग हमें सपोर्ट करें। और ये जो जगह हमने आपको दिखाई है ये गिलगित शहर से बहुत ही करीब पड़ता है ये जगह। ये कारगा नाला इसका नाम है। और बदकिस्मती से हमारे माइक की चार्जिंग ख़त्म हो गई जिसकी वजह से हम अभी अपने व्लॉग को जल्दी क्लोज़ कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह अगले व्लॉग में आपको आगे कारगा जुत तक हम लेके जाने की कोशिश करेंगे। अब तक के लिए इतना ही। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।